आप लोग देख सकते हैं ये KI का कटर ग्लास आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। बिजली के लाइन में जो भी काम कर रहे हैं प्लीज आप लोग इस्तेमाल जरूर करें। एक नंबर चीज है, आप लोग जरूर इसका इस्तेमाल करें। देखिए इसकी क्वालिटी भी बहुत बेस्ट है। आप लोगों लोग को अच्छा लगे तो आप लोग जरूर लें। आप लोग जरूर इस्तेमाल करें, इसकी क्वालिटी भी बहुत बेस्ट है। आप लोग ले सकते हैं इसकी। आप लोग को टेस्टिंग करके भी दिखाने वाले हैं, आप लोग देखते रहें। देखें इसकी क्वालिटी टॉप नंबर है। आप लोग इस्तेमाल करें के आई का कटर ग्लास बहुत बेस्ट है। आप लोग ले सकते हैं। ये सबसे अच्छी बात है कि देखिए कितनी अच्छी क्वालिटी में बना रखी है कंपनी वाले ने। ये इस्तेमाल करने में भी, तार काटने में, छीलने में भी बहुत बेस्ट है। आप लोग जरूर इसको परचेज करें। आप लोग बिजली का काम कर रहे हैं तो इसको जरूर लें। हम लोग भी इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, आप लोग भी इसको यूज कर सकते हैं। देख सकते हैं क्वालिटी, देखिए लाजवाब क्वालिटी। देखिए क्वालिटी लाजवाब है। लोग ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। देखिए और एक चीज और इसकी बेस्ट हमको लगी थी कि इससे लेवल भी कर सकते हो, मिला भी सकते हो, तार काटने छीलने में देख सकते हो। क्वालिटी टॉप नंबर की है, आप लोग जरूर परचेस करें। देखिए क्या बेस्ट क्वालिटी है। कंपनी वाले बहुत बढ़िया चीज बना रखी है। इलेक्ट्रिशियन वाले KI का टॉप ब्रांड है, लोग जरूर लें। देखिए क्या क्वालिटी है, लाजवाब क्वालिटी है इसकी। देखिए हम भी इस्तेमाल कर रहे हैं। आराम से लाइन चालू में भी काम कर सकते हैं, तार छील सकते हैं, आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वालिटी बहुत बेस्ट है, लोग भी जरूर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। पेड इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल आप लोग के वीडियो में बने रहेंगे। लोग के लिए मजेदार वीडियो आते रहते यूट्यूब चैनल। कटर ग्लास एकदम टॉप का है, लोग कर सकते हैं। देखिए क्वालिटी क्या लाजवाब क्वालिटी है, टॉप नंबर क्वालिटी है। देखिए क्वालिटी देख सकते हैं, क्वालिटी क्या लाजवाब। देखिए देखिए हम इसका तार देखा है। देखिए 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 क्वालिटी बहुत लाजवाब। जरूर कह रहे हैं हम लोग को इसकी टेस्टिंग भी दिखाने वाले हैं। तार कैसे छीला जाता है, किस तरह काटा जाता है, तो सबको आप लोग को ये वीडियो के में बने रहे, आप लोग को दिखा रहे हैं। देखिए अलग क्वालिटी है, थर्ड क्लास है। देखिए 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 अब चलो आप लोग को तार का टेस्टिंग करके दिखाने वाले हैं। लोग इस तरह से बने रहे यूट्यूब चैनल।
लेट्स गो बने रहे। ये देखिए एक के तार है, हेवल्स कंपनी की ओरिजिनल तार है। आप लोग देख सकते हैं ओरिजिनल तार हेवल्स कंपनी की तार है। इसको छील के आप लोग को दिखाने वाले। देखिए आराम से देखो, लाजवाब। देखिए लोग देख सकते हैं कैसे अच्छी तरह से छिलाया। देखिए देख सकते हैं तार को काट के दिखाने। देखिए तार भी कट गया आराम से। देख सकते हैं ये भी तार है, ये भी एक देखिए इसको भी तार देख कितना आराम से छिल के दिखा रहे। देख रहे देख लीजिए गाइस, देखिए आप लोग देख सकते हैं क्वालिटी पेस्ट। देखिए आराम से तार छिला रहे। देखिए देखिए आराम से तार छिला। देख सकते देख सकते हैं आप लोग ऐसे ही वीडियो देखते रहे। आप देखिए हेवेल्स कंपनी का 2.5 mm का तार है, 2.5 mm का तार। देख सकते हैं ओरिजिनल तार है, लोग देख सकते हैं। देख सकते हैं हेवेल्स कंपनी का ओरिजिनल तार। देख सकते देख सकते हैं ये ओरिजिनल तार है। आप लोग को दिखा रहे हैं हेवेल्स कंपनी का ओरिजिनल तार है। लोग इस तरह से कटर से तार छील लगते हैं। देखिए देख देख सकते हैं हेवेल्स कंपनी का ओरिजिनल तार आप लोग परचेज करेंगे तो देखिए कोई लेंथ देख सकते हैं तार की लेंथ आप लोग देख सकते हैं। इतनी लाजवाब तार है हेवेल्स कंपनी की ओरिजिनल तार। आप लोग जरूर सा जब भी आप लोग घर में वायरिंग करा रहे हैं तो तार की लेंथ और क्वालिटी देख वायरिंग कराएं। ये हेवेल्स कंपनी की ओरिजिनल तार है। आप लोग कोई भी इलेक्ट्रिशियन से काम कराने कुछ चीज आप लोग भले पैसा एक पैसा ज्यादा लग जाए मगर चीज एक नंबर लगा। ये हेवेल्स कंपनी की ओरिजिनल तार देख सकते हैं। अब इसको काट के दिखाने वाले। देखिए आराम से कट सकते देख सकते हैं ये कटर से कितनी लाजवाब से तार कटा छिला आप लोग जरूर ये प्लास कटर प्लास इस्तेमाल कर सकते हैं। बिजली लाइन में काम कर रहे हैं तो ये प्लास के आई का इस्तेमाल करें। आप लोग बेस्ट कंपनी का है, आप लोग जरूर परचेज करें। जो भी भाई इलेक्ट्रिशियन है आप लोग जरूर इस्तेमाल करें, इस्तेमाल जरूर करें। देख सकते हैं कितनी क्वालिटी बेस्ट कंपनी है के आई चला हुआ है। आप लोग
ज़रूर परचेज़ करें। तार बिछने को इसको हम इस्तेमाल कर रहे हैं, आप लोग भी परचेज़ कीजिए। इलेक्ट्रीशियन भाई जो भी है, आप लोग को सलाह दे रहे हैं, आप लोग इस्तेमाल करें, तो ज़रूर ये कटर प्लास ज़रूर परचेज़ करें। देख देख और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, फॉलो ज़रूर करें। लोग के बीच बने हुए यूट्यूब चैनल पे, सईद इलेक्ट्रीशियन यूट्यूब चैनल बने हुए हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, फॉलो ज़रूर करें और यूट्यूब चैनल में बने रहें। सईद इलेक्ट्रीशियन यूट्यूब चैनल में बने रहें।